वैद्य जी करनाल की तरफ से आप सबको सुख शांति का आशीर्वाद। जैसा कि आप जानते हैं, आपके सवाल होते हैं तभी मैं बताता हूँ। जो ज़्यादा सवाल आते हैं उसी को मतलब मैं लेता हूँ और बताता हूँ। आज का जो सवाल है, मौसम बदल चुका है, तो आजकल जो है श्वास काश का जोर हो जाता है, कफ वगैरह निकलनी शुरू हो जाती है। उसके लिए क्या करना चाहिए? आसान से आसान जो घरेलू चीज़ हो वो बताई जाए, ऐसा सवाल किया गया है। जैसा कि आप जानते हैं, मेरा वैद्य जी करनाल के अंदर ऐसी चीज़ें मैं बताता हूँ जो घर में ही होती हैं, कोई कोई पंसारी की पास लेनी पड़ती है। आज ये भी घर की चीज़ है जो आपके घर में हमेशा रहती है, आपके आसपास की करियाने की दुकानों से आसानी से मिल जाती है। उसको बोलते हैं लौंग। लौंग को क्या करना होता है? लौंग मुंह में रखने से कफ आराम से निकलता है तथा कफ की दुर्गंध दूर हो जाती है। मुंह और सांस की दुर्गंध भी इससे मतलब मिट जाती है, दूर हो जाती है। लौंग और अनार के छिलके समान मात्रा में पीसकर चुटकी भर चूर्ण शहद में मिला 3 बार चाटने से खांसी ठीक हो जाती है। 2 लौंग तवे पर गरम करके सेक करके चूर्ण बना लीजिए। चूर्ण इससे जो है खांसी के साथ कफ आना ठीक हो जाता है। शहद में अगर इसको लेते हैं तो बहुत फ़ायदा करता है। देखिए, सब घरेलू चीज़ें होती हैं। इन घरेलू चीज़ों का ये नहीं होता कि कितने दिन लेना है, क्या लेना है, कैसे करना है। इसमें आप 1 टाइम भी ले सकते हैं, 2 टाइम भी ले सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं लेना। लौंग गर्म होती है, मौसम बदल रहा है, वैसे भी आप इसको वैसे भी प्रयोग कर सकते हैं। अगर कुछ नहीं है, जब भी 1 लौंग अगर चूसते रहेंगे या शहद में डाल के चाटेंगे तो बहुत अच्छा है। अगर आपको पच जाए तो बहुत अच्छी है, बाकी अपनी वैद्य जी की सलाह ले सकते हैं। आज आस पास में जो आपका वैद्य है उनकी सलाह ले लो तो बहुत अच्छा है। धन्यवाद आज का वीडियो देखने के लिए। शाम को फिर मिलेंगे ऐसी किसी घरेलू चीज़ के साथ।